बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद अरहम नवीद और अरहम बर्ड्स प्लैनेट्स चैनल में आपको वेलकम करता हूं। तो व्यूअर्स, आज की वीडियो अपना जो मेडिकल बॉक्स हमने बर्ड्स के लिए बनाया हुआ है उसकी अहमियत इम्पॉर्टेंस आपको बतानी है। जो हमने मेडिकल बॉक्स बनाया वो ऑस्ट्रेलियन पैरेट्स के लिए, फिंचिस के लिए, जितने भी फिंचिस हैं, कॉकटेल के लिए या लव बर्ड्स के लिए बहुत ज़्यादा मौसर है। अब बात करते हैं कि ये क्यों ज़रूरी है। इसमें 4 किस्म के ड्रॉप्स हैं एक बॉक्स के अंदर, और एक कैल्शियम ब्लॉक है, और एक पेज है जिसमें डिटेल है कौन सी मेडिसिन कब कैसे किस तरह देनी है। जो 4 ड्रॉप्स हैं वो हमने मुस्तकबिल को मद्देनज़र रखते हुए बनाए हैं। ज़रूरी नहीं है कि अगर हमारा परिंदा आज ठीक है तो वो कल भी ठीक रहे। अल्लाह पाक हर एक परिंदे को सेहत दे और अच्छी ब्रीड जो है वो उनको मिले, लेकिन खुदा न खास्ता पता नहीं होता कि कब क्या हो जाना है। तो मुस्तकबिल को मद्देनज़र रखते हुए ये बॉक्स हमने रेडी किया है, जो कि आपको फ्री डिलीवरी में मिलेगा। जो चार्जेस हैं वो आपको ज़रूर बताता हूँ, अभी थोड़ी चीज़ आपको बता दूँ। 4 ड्रॉप्स हैं। पहला ड्रॉप अमूमन जो हमारे बर्ड्स में अक्सर बीमारी रहती है मोशन पिचेस ड्रॉपिंग के लिए, उसका एक जो है वो ड्रॉप उसके अंदर मौजूद है जिसकी एक्सपायरी 1 से 2 साल है। ये हमारे बर्ड्स को इंशाल्लाह मोशन की बीमारी से बचाएगा, या हो गया तो इंशाल्लाह मसला सॉल्व करेगा। जो दूसरे नंबर पर ड्रॉप है वो एंटीबायोटिक है, यानी कि मौसम की तब्दीली हो रही है, बरसात का मौसम है, गर्मी से सर्दी, सर्दी से गर्मी, या परिंदा आपका सुस्त है या फूल के बैठ रहे, या बीमारी से बचाने के लिए मौसम चेंज हो रहा है तो उससे बचाने के लिए पहले ही एंटीबायोटिक दे दी जाती है। तो एंटीबायोटिक ड्रॉप है इन सब मसलों के हल के लिए, मौसम की तब्दीली, बर्ड का फूल के बैठना या बर्ड का सुस्त होना, तो एंटीबायोटिक ड्रॉप यहाँ पर अहम किरदार अदा करता है। नो डाउट ज़िंदगी मौत अल्लाह पाक के हाथ में है, लेकिन एहतियातें जो हैं वो भी हमारे लिए ही बनाई गई हैं, मेडिसिन्स भी हमारे लिए ही बनाई गई हैं ताकि हम उस चीज़ को खाकर अपने अंदर क़ुव्वत मुदाफ़त पैदा करें और उन मसाइल से बच सकें जो कि हमारी बॉडी के अंदर है। जो थर्ड नंबर पर ड्रॉप है वो है बुखार का। बुखार के ड्रॉप्स हैं वो भी 1 से 2 साल की एक्सपायरी में है। जो फोर्थ नंबर पर ड्रॉप्स हैं वो है विटामिन्स के। अगर हमारा बर्ड वीक है, अंडे दे रहा है, अंडों के अंदर बच्चे मर रहे हैं, वो उसमें अहम किरदार अदा करता है। बर्ड वीक नज़र आ रहा है, उसमें अहम किरदार अदा करता है। ब्रीडिंग नहीं कर रहा, उसमें अहम किरदार अदा करता है। तो ये इसमें अल्हम्दुलिल्लाह सारे विटामिन मौजूद हैं, तो ये विटामिन की कमी को दूर करेगा। 4 ड्रॉप्स पूरे हो गए। 5वां ब्लॉक है कैल्शियम ब्लॉक। अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन है, मियारी है। जब आप लेंगे आपको इंशाल्लाह वो मियारी चाक नज़र आएगा। इस सारे बॉक्स की कीमत 500 रुपये है, 500 रुपीज़ ओनली। 500 रुपया कीमत है। डिलीवरी हम फ़िलहाल पूरे पाकिस्तान में फ्री देने। अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी ज़्यादा पाकिस्तान के बहुत ज़्यादा सिटीज़ में हमारे पार्सल्स गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। पहली चीज़ आपको फिर वही बता दूं कि ज़िंदगी मौत अल्लाह पाक के हाथ में है। हम ये हरगिज़ नहीं कहते कि मेडिसिन से आपका बर्ड मरेगा ही नहीं, लेकिन हम ये ज़रूर कहते हैं कि इंशाल्लाह जो बर्ड में मसला वो क्लियर होने के चांसेस ज़्यादा से ज़्यादा होंगे, बर्ड एक्टिव रहेगा इंशाल्लाह। अब ये बॉक्स को बाय करने का तरीक़ेकार क्या है। आपने इजी पैसा करना है 500 रुपीज़। मेरा जो कॉन्टैक्ट नंबर है उस पर 0347 442 111 7, इस नंबर पर आपने मेरे से कांटेक्ट करना है। आप व्हाट्सएप पर कॉल कर सकते हैं, दूसरे नंबर पर कॉल कर सकते हैं। कांटेक्ट करके आप इजी पैसा करेंगे, आपको मैं पेमेंट रसीद सेंड कर दूंगा। पेमेंट रसीद सेंड करने के बाद आपको जब हम पार्सल पाकिस्तान पोस्ट ऑफिस के तहत भेजेंगे तो वो आपको रसीद भी भेजी जाएगी। अब जो पाकिस्तान पोस्ट ऑफिस के तहत हम आपको रसीद भेजेंगे उसके ऊपर एक नंबर लिखा होता है जो आप 24 घंटों के बाद ट्रेस भी कर सकते हैं कि आपका पार्सल इस वक्त कहाँ पर पहुँचा है। तो ऐसा पॉसिबल ही नहीं कि फ्रॉड हो। अल्हम्दुलिल्लाह ना हम ऐसी चीज़ को लाइक करते हैं। वी आर मुस्लिम्स, तो यहाँ पर एतमाद का हमारा जो है वो चैनल है, तो एतमाद हमने ख़राब हरगिज़ नहीं करना। तो इजी पैसा करने के बाद आपने अपना नाम, फ़ोन नंबर, एड्रेस और स्क्रीनशॉट उस इजी पैसे का मुझे सेंड करना है, तो इंशाल्लाह आपको वो पार्सल मिल जाएगा। आपने मेरे से रब्ता करना है, बॉक्स के बारे में बताना है कि मैं इजी पैसा करवाने लगा हूँ, ताकि आपकी रिकॉर्डिंग कर दी जाए, आपका रिकॉर्ड मेंटेन कर दिया जाए, आपको रसीद भेज दी जाए, और आपको पोस्ट ऑफिस की भी रसीद जब वो पार्सल किया जाएगा तब भेज दी जाएगी। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये मेडिकल बॉक्स आपके बर्ड्स के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। शायद अभी के लिए ना हो, लेकिन मुस्तकबिल में
इंशाल्लाह ये आपके बर्ड्स को खुदा नास्ता कोई भी होने वाले मसाइल से ज़रूर बचाएगा। थैंक यू सो मच, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।